हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में भारी बारिश और बादल फटने के बाद जबरदस्त बाढ़ आई और उसके साथ सैकड़ों पेड़ और लकड़ियों का ढेर नदी में बहता दिखाई दिया। ये साफ इशारा करता है कि इलाके में लंबे समय से जंगलों की अंधाधुंध कटाई की जा रही थी। जो मंजर सामने आया वो किसी फिल्म का सीन नहीं, बल्कि हमारी लापरवाहियों और लालच का नतीजा है। और अब प्रकृति खुद जवाब दे रही है। ये सिर्फ मौसम की मार नहीं, बल्कि इंसानों द्वारा की गई तबाही का परिणाम है। और अगर अब भी हम नहीं चेते, तो अगली बार सिर्फ पेड़ नहीं, जिंदगियां भी बह जाएंगी।